Hello and welcome back to our channel, friends. This is my first time that I'm going live. Okay. But I don't know कहाँ से इसको वीडियो को एक्सेस करते हैं. Because आज तक मैं कभी लाइव नहीं गई हूँ. I'm going live today because I don't have any mobile device with me. I only have this laptop जिसमें मेरा Google logged in है, YouTube logged in है, and this is only the way I can connect with you people. What happened to my mobile? I will be telling it to you. थोड़ा और लोग जमने दो live में, अभी तो start हुआ है, and then definitely I'll say. क्या कोई मुझे message करके बता सकता है कि मेरा video आपको दिख रहा है या नहीं? Am I audible to you people? Can anybody message and tell me ke is my video visible and my audio audible? ये मेरा first time है live का, मुझे कोई experience नहीं है. Okay, yes. So, Farheen has messaged ke yes, it is. But what? Video ya audio? I think only audio because I cannot see my video over here. I don't know why. मैंने तो on ही रखा था ये feature. I don't know ये क्या हो गया. You don't have access to this feature, ऐसा लिखा है. चलिए, वी हैव ओनली 3 पीपल इन आवर लाइफ. 6,500 लोग माई यूट्यूब फैमिली एंड आई हैव ओनली 3 ऑफ देम ऑन लाइव. इट्स ऑल राइट, होता है कभी कभी. एंड 3 में से आई थिंक 1 ऑफ देम इज ऑलरेडी गॉन. देयर इज ओनली 2 रिमेनिंग. People, I want to share something. Okay, anyways, चलो चलते हैं. Let's begin. Isan, just check whether my video and audio is available from that phone. Awaaz slow rakke check karo, okay? Video to nahi dikha raha hai. Dikha raha hai Isan, video mera. Or should we restart it again, Isan? Check karke batao jaldi se. What happened, Izan? Face दिख रहा है? दिख रहा है ना? Good, fine. चलो, मुझे नहीं दिख रहा था, so that's why I was worried. एक ही, I have only one. दिख रहा है आपका video. Okay, चलो ठीक है, दिख रहा है मेरा video भी. हाँ, आवाज आ रही ना? चलो ठीक है, but I have only 2 people. I have only 2 people. दिख रहा है क्या? दिखा हूँ ना? Yes. No, this is not my life. This is your story. This is my life. Okay. This is your life. No, this is not. Audio is not. This audience is yours only life. Okay. See one thing. Okay, you keep it. You keep it. You keep it. See, this is your life. See. But मुझे क्यों नहीं दिख रहा? What happened to me? मुझे भी तो दिखना चाहिए ना? एनीवेज चलो, आपको तो मैं दिख रही हूँ, मुझे मैं खुद ही नहीं दिख रही हूँ, सो दैट्स ऑल राइट. तू आवाज तो बढ़ा के देख, आवाज आ रही क्या? यहाँ पे आ रही है, एस एस बोल रहे है.
आवाज बढ़ा के देख, आ रही क्या आवाज? क्या आ रहा है? वो ऐड आ रहा है. Izan, we have enough people. Izan, we have 7 of them. I'm starting now. Just check my volume and my video correctly. It's going late. Right. Volume. तो आवाज तो बढ़ा के देख, आवाज आ रही क्या? यहाँ पे आ रही है. SS बोल रहे हैं. Okay, keep it. तो चलिए, let me begin. इनाया आवाज कम कर दो, यहाँ पे आएंगी आवाज. ओके, लेट मी बिगिन. यस्टरडे व्हाट हैपेंड वाज, मैं गई थी दुकान, ऑलमोस्ट दोपहर का टाइम टाइम था, कुछ जोहर की नमाज के बाद. आई गॉट अ कस्टमर्स कॉल. ओके, समबडी हु सॉ फ्रॉम यूट्यूब एंड दे सेड दैट दे विल बी कमिंग, टू बाई समथिंग. एंड ऑल्सो और एक दूसरे कस्टमर भी थे जो मुझे बता रहे थे कि आई वॉन्ट टू कम एंड परचेज फ्रॉम द शॉप, तो दैट्स वाई हैड गॉन. अदरवाइज मैं मोस्टली कभी जाती हूँ कभी नहीं जाती हूँ. तो जब मैं गई तो कस्टमर आए एंड देन दे परचेज एंड देन दे वेंट. उसके बाद दूसरे कस्टमर आए. एंड यस्टरडे वॉज अ वेरी गुड डे फॉर मी बिकॉज आई हैड प्लेंटी ऑफ कस्टमर्स. पूरा रमजान चेक करो तो यस्टरडेज थिंग वॉज लाइक आई हैड प्लेंटी ऑफ कस्टमर्स यस्टरडे, राइट? तो उसी बीच में I got a customer, the last customer, okay, and he was an old man, okay, and he came and he asked me for a particular color of a dress, and he started showing him, okay, and jaisa wo aaya na, I was looking into my mobile because uske pehle ek customer the jinhone mujhe online payment kiya tha 2000 rupees ka, so I was looking and wo customer gaye the jab hi gaye the, okay, like it was like almost 2 minutes kuch they had left the place, so mere haath mein mobile tha jahan pe main चेक कर रही थी. देखो मेरे पास वो जो स्पीकर होता है ना जो लाउडली बोलता है कि हाँ 200 रुपीज रिसीव 2000 रुपीज रिसीव, वो वाला स्पीकर मेरे पास पेटीएम वाला वो अभी तक नहीं है बिकॉज दिस इज जस्ट अ स्टार्टअप. ओके, तो मुझे बार बार अपना मोबाइल देखना पड़ता है कि मुझे पेमेंट आया है या नहीं आया है. ऑलराइट, सो इस वजह से मैं मोबाइल देख रही थी अपना एंड देखते देखते आई केप्ट इट ऑन द टेबल. Alright, and जैसे ये आदमी आया, I started showing him. Okay, I thought he is generally a customer like the other customers. So I started showing him. Whatever color, okay, preference of color. He wanted a light green color, for which he was telling totia color. Okay, so totia color दिखाओ, totia color दिखाओ. So I showed him whichever green color, shades of green, whatever I had. I started picking up, pulling up from wherever it is, and I started showing him. ठीक है, एंड इसी बीच में ही सेलिंग वो वाला दिखाओ, वो वाला दिखाओ. देन आई सेड सी यू डोंट हैव अ कलर इन दिस, ओके, द प्रेफरेंस व्हिच यू आर आस्किंग. देन आई सेड, देन ही सेड नहीं चलेगा, वो दिखाओ, नहीं फिर ये दिखाओ, ये दिखाओ, वो दिखाओ. ही कंफ्यूज मी सो मच सो मच एंड ही वॉज लाइक आई वॉज सो बिजी इन पुलिंग दिस दैट एंड ऑल. यार हम लोग भी थक जाते हैं. ओके, एंड देन वॉट ही डिड इज He just got some small earrings. He said, ठीक है ये सब नहीं चाहिए, वो earrings दे दो. And he took the earrings. He gave me 100 rupees and he started going. I said, देखो earrings का है 85 rupees. I'll give you 15 rupees back. So he's like, no, you keep the change, But still, I took the change and I gave it to him. Okay? And he went. जैसे मैं पलट कर देखी, my mobile is not on the table. ऑल राइट, वैसे तो कस्टमर्स जैसे ही आते हैं आई कीप माई मोबाइल्स ऑन द टेबल. ऑल राइट, एंड कोई नहीं उठाता. सबके पास अपने अपने मोबाइल्स हैं एंड सबको पता है मोबाइल्स चोरी करोगे तो योर मोबाइल विल गेट ट्रैक्ड एंड देन यू विल गेट कॉट एंड दैट्स अ क्राइम एंड ऑल दैट. ठीक है, मोबाइल वेस्ट भी हो जाएगा अगर उठाओगे तो. व्हाट हैपेंड इज माई मोबाइल वॉज गॉन फ्रॉम देयर. तो लकीली आई हैव टू मोबाइल्स. ऑल राइट, एक मोबाइल से जिसे मैं अपना पेटीएम देखे मेरे पूरे देर इज नो बड़ी वॉचिंग एनी वेज ये सेव हो जाएगा तो यू पीपल कैन वॉच इट बिकॉज आई कैन नॉट रिकॉर्ड अ वीडियो एंड से एनीथिंग बिकॉज मोबाइल्स नहीं है मेरे पास एंड मैं मोबाइल्स कोई भी चलता फिरता मोबाइल लेकर नहीं यूज कर सकती. राइट, आई हैव टू बाई अ वेरी गुड मोबाइल जिसमें अच्छा मोबाइल वीडियो क्वालिटी आता हो जिससे मैं अच्छा रिकॉर्ड कर सकती हूँ. राइट, सो मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए मोबाइल खरीद कर ऑल राइट वीडियोज अपलोड करने में. इंशाल्लाह एक दो दिन में हो जाएगा. तो लेट मी कंटिन्यू विद द स्टोरी.
I have two mobiles. One mobile I have for all my online, you know, transactions, banking ke waste and all that. And aur ek jo dusra mobile hai, that is particularly and only for recording of the vlogs. So, chalo, everybody is gone. I think I am just telling hawa mein baatein kar rahi hoon main. There's nobody. But that's all right. I will say whatever I want to say. Ek bhi jan dekh raha hai, toh maybe kuch toh baat hogi that he's looking at me. तो चलिए मैं कंटिन्यू ही करती हूँ. तो मैं बोली तो कि चलो ये मोबाइल नहीं है, लेट मी टेक द अदर मोबाइल एंड जस्ट चेक. जैसे आई ओपन माय बैग, आई डिडंट ओपन माय बैग. जैसे मैं बैग उठाई, बैग इज ओपन. ऑलराइट, ऑलरेडी बैग ओपन है एंड बैग के अंदर का भी मोबाइल गायब है. See, within 3 minutes, okay, I think he was not in the shop for not more than 3 minutes. Within 3 minutes, dekho, table ke upar ka mobile lena to is very easy. Theek hai, aap asani se mobile flick karo, jeb mein rakh lo, kahin bhi rakh lo. All right, chaliye, wo meri galti thi, okay, jo mere se ek galti ho gayi hai. But that person, he took my purse, okay, which was far on the table. He opened it slowly, I don't know how. And I am such a fool. How can I even trust somebody? Okay, I turn back and I pull things without noticing that what he is doing over there. Dekhiye, every day when I go to shop, right, I carry my kids along with me. Okay, I make them study over there. इतने सारे वीडियोस थे. आई थॉट रमजान के बाद जब मैं उनका व्लॉग बनाऊंगी ऑन इजान इन आई व्लॉग्स, तभी मैं डालूंगी वहां पे लाइक हाउ वी यूज्ड टू ओपन आवर फास्ट इन आवर शॉप, कैसे हम लोग पढ़ाई करते थे दुकान में एंड ऑल. ये सारे हमारे प्लान्स थे. चलो, अल्लाह इज अ बेटर प्लानर फॉर एवरीथिंग. ओके, सो ऑल माय मेमोरीज आर गॉन इन बोथ द फोन्स. मेरे वो फोन में इतने मेमोरीज थे. आई हैड जस्ट परचेज दैट फोन 1 साल पहले. 1 ही साल हुआ था मेरा फोन को. एंड इजन, कैन आई गेट दैट बॉक्स ऑफ माई फोन? एंड आया गेट माई बॉक्स, फोन बॉक्स. एंड मेरा फोन की कीमत थी, द न्यू फोन. आई वॉज हैविंग 2 फोन्स, राइट. एक जो मैंने टेबल पे रखा था वो था Xiaomi सीरीज का नोट 9 था, ठीक है, एंड 9 वाला था. एंड उसकी कुछ कीमत थी 15-16,000 का, ठीक है, तो दैट्स ऑल राइट. तो उसका तो 2-2.5 साल निकल गया था वो फोन का, तो उसकी आधी कीमत तो वसूल हो ही गई थी. बट जो दूसरा वाला फोन था वो सिर्फ 1 ही साल हुआ था, जब मैं आगरा अजमेर गई थी, राइट. 25th December को हम लोग निकल रहे थे and I got the phone on 24th December. I'll just show you. I'm sorry, डकार निकल रही है इफ्तारी के बाद. कहाँ पे दिखाऊँ आपको? यहाँ पे देखें. 52,000. If you can see, can you see it, Naya? Yes. Can you see? Yeah. No, यहाँ पे देखें. 52,000 का. Okay. My this phone. Okay. अभी तक बॉक्स तक खराब नहीं हुआ है. ओके, Xiaomi 11T Pro, वेरी गुड क्वालिटी ऑफ वीडियोज आई यूज टू हैव. 52,000 का, आफ्टर ऑल दी ऑफर्स आई हैड गॉट इट फॉर 40,000. ऑल राइट, न्यू फोन, 1 साल ही यूज्ड एंड फोन इज गॉन. आई स्टार्टेड शिवरिंग ऑन द स्पॉट क्योंकि आई डोंट हैव बोथ द फोन्स. अरे भाई, टेबल पे एक फोन था, एक ही लेकर जाता ना, पर्स खोल के देखने की जरूरत क्या थी. एंड ही सच एन ओल्ड पर्सन, ठीक है, एक बूढ़ा आदमी आ रहा है तो आप उसको कैसे बात करोगे. एंड देखिए, अगर नौजवान आ रहा है तो यू विल बी चौकन्ने, ओके, यू विल बी लाइक हाँ कि हाँ भाई ये कुछ कर भी सकता है, चुरा सकता है, क्योंकि आजकल के नौजवान यू नो भटके हुए हैं. आई एम नॉट ब्लेमिंग इट फॉर ऑल द नौजवान, आई एम जस्ट टेलिंग कोई कोई है जो भटके हुए है, जिसको यू नो ये सारा चोरी वोरी ये सब मौज मस्ती लगता है. तो यस, अगर कोई नौजवान ऐसा करता तो आई वुड हैव अग्रीड अपॉन कि चलो भाई इसने ऐसा किया है. बट यार, बूढ़ा आदमी, इतने अच्छे से उसने बात की, दुकान में आया एंड देन ही स्नैच्ड अवे माई फोन. ऑल राइट, हेलो देर, यस हेलो, एंड स्नैच्ड अवे, आई एम सॉरी, नॉट स्नैच्ड, ही फ्लिक्ड माई फोन. ओके, मुझे इतना बुरा लगा, इतना बुरा लगा. देखो, फोन गया इस बात का बुरा नहीं लगा, मुझे इंसानियत के ऊपर इतना बुरा लगा. यार, आदमी बूढ़ा आदमी है, मैं उसके बेटी, आप उसको पोतरा पोत्री, नॉट पोतरा सॉरी, पोत्री या नवासी हो सकती हूँ मैं उसकी, राइट.
कैसे कोई चोरी कर सकता है यार, कैसे कोई चोरी कर सकता है, इतनी इंसानियत मर गई है, रमजान का महीना है. एंड ही वाज स्पीकिंग टू मी इन उर्दू, आई डोंट नो व्हिच रिलीजन ही बिलोंग टू. इजान एंड आया, प्लीज डोंट कम हियर, ऑलराइट. पता नहीं मुझे कि व्हिच रिलीजन ही बिलोंग टू, एंड आई डोंट वांट टू डिस्कस. ही स्पोक टू मी इन उर्दू. ओके, रिलीजन इज व्हाट टू से, आई डोंट वांट टू टेक एनी रिलीजन्स नेम ओवर हियर, बट यस व्हाट आई वांट टू से इज ह्यूमैनिटी कम्स फर्स्ट. देखो मोबाइल तो गया, दुख तो बहुत हुआ, आई एम नॉट टेलिंग मुझे दुख नहीं हुआ. मेरा 40,000 का एक फोन 15,000-16,000 का था, आई डोंट रिमेम्बर द सेकेंड फोन वाला, मुझे तो उसका डब्बा तक नहीं मिला. ओके, एंड उसके बाद जो मुझे कल पूरा दिन भर जो परेशानी हुई है, स्टेशन जाओ, स्टेशन पे जाके कंप्लेन कराओ, फिर वहां जाओ, वहां ये करो वो करो ये करो वो करो. एंड जब तक मैं आपका शॉप में कैमरा इंस्टॉल नहीं है क्या? यस, हमारे शॉप में कैमरा इंस्टॉल है. आई विल कम टू दैट पार्ट आल्सो. कभी मेरे पास मोबाइल आएगा तो आई विल टेक यू टू द शॉप, आई विल एक्सप्लेन यू वंस अगेन कि क्या हुआ था. तो चलो, व्हाट आई वाज टेलिंग इज, इतनी हैरानी परेशानी हुई मुझे कल. आई हैड गॉन टू द पुलिस स्टेशन, वहां पे कितना इंतजार करना पड़ा, फिर हमें FIR टाइप करवानी पड़ी, एंड लॉस्ट एंड फाउंड वो सारा होता है, राइट. एंड मेरे दो थे, एंड आई वाज रिक्वेस्टिंग कि मेरा दूसरा वाला भी फोन का ले लो, बट दे वर लाइक हमारे पास EMI नंबर वो जो होता है, राइट, अगर वो मिल जाएगा तो हम लोग सेकेंड वाले का भी कंप्लेन ले लेंगे. देन आई गॉट टू नो कि आप गूगल से ट्रैक कर सकते हो फाइंड माई डिवाइस के जरिए. तो समहाउ आई हैड दैट फाइंड माई डिवाइस में, जिसमें मेरा EMI था, एंड ये फोन का लोकेशन एंड एवरीथिंग इन्होंने ऑफ कर दिया है. फौरन ही इन्होंने जो है सिम निकाल कर शायद फेंक दिया है. एंड मेरा न्यू फोन जो था ना, इजीली इतना इजीली स्विच ऑफ नहीं होता, ऑलराइट. आपको उसको ज्यादा होल्ड करना पड़ता है, यू नो द पावर बटन 2-3 times उसको होल्ड करके रखना पड़ता है, देन यू गेट द ऑप्शन, एंड देन उसके बाद से यू हैव टू डू. एंड ऑफ करने के लिए तो यू हैव टू गेट द access to the pattern lock or the number lock, okay? जो I'm sure कि उसके पास तो नहीं होगा, but I don't know ये इतने इतने कैसे चोर थे, कैसे क्या बोलते हैं, trained चोर थे या professional चोर थे, जिन्होंने they were so perfect. Shop से निकलने के आधे 15 मिनट में ही दोनों फोन स्विच ऑफ हो गए थे मेरे, all right? And जैसे I realized that my phones are gone, I started running out of the shop. Where's that man? But afsos, नहीं मिल सका मुझे. मैं बहुत दूर तक भागी भी, okay? I ran because यार 50,000-60,000 का सवाल है, all right? मैं तो भागी. And then I came back. Then everybody around me, they said क्या हुआ है? Then I said ऐसा हुआ है मेरे साथ. Then they said तुम्हारे कैमरे में चेक करो, because we have CCTV cameras installed in our shop. And here comes one more twist in the story. उस दिन हमारे कैमरेज, देखो हमारा शॉप डिवाइडेड है, एक तरफ है मेरा पार्ट, एक तरफ है अबू का पार्ट, ऑल राइट. तो अबू का पार्ट मोस्टली एक अबू के एक फ्रेंड है, वो जो कौन सी लेडीज थी वो आपको कुछ उनका फेस, सॉरी इट वॉज नॉट अ लेडीज, इट वॉज अ जेंट्स, ओके. इट वॉज अ मैन, एल्डरली मैन, कुछ 50-60 साल की उम्र थी उसकी. Neha Khan, thank you for the question. To clear the doubts, he was a man of 50-60 years age. I think something around 55-58 ka hoga. All right. So then we went to the CCTV camera. Humne socha ke chalo CCTV camera check karte hain. At least, dekho CCTV camera check karne se bhi kuch nahi, sirf uska chehra dikhega ke usne kaise uthaya hai, wo hi dikhne wala hai. Theek hai? Uske alawa to hume kuch nahi dikhne wala. To phir bhi hum gaye, चलो कुछ तो होगा, कुछ गाड़ी में आया होगा या कहीं तो आया होगा, कैसे तो आया होगा. तो लेट्स सी बाहर जाने के बाद उसने क्या किया. जैसे हम सीसीटीवी के पास गए, एवरीथिंग इज ब्लैंक, ऑल राइट. क्योंकि रात में जो एक अंकल है हमारे शॉप में, मेरे अब्बू के फ्रेंड, ऑल राइट, वो जो है रिटायर्ड, ही इज अ रिटायर्ड एक्स गवर्नमेंट सर्विस मैन, ठीक है. सो बट बिकॉज ही इज रिटायर्ड एंड ही डजंट हैव एनीथिंग टू डू, ही इज हेल्पिंग आउट माई फादर, ठीक है. ही इज अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माई फादर. इट्स नॉट लाइक ही इज अवर शॉप हेल्प एंड ऑल, ऐसा कुछ नहीं है. ही इज लाइक अ फैमिली मेंबर टू अस, एंड ही इज अ वेरी एजुकेटेड पर्सन एंड एवरीथिंग. एंड ही इज 70 years old, ओके, जो अंकल हमारे शॉप में है. तो ही नोज वेरी वेल कि कौन सा स्विच क्या है, क्या नहीं क्या है. दैट वन डे बिफोर वॉट हैपन, ओके, जो
एक स्टैंड है जहां पे बेल्ट लगाते हैं, ओके, डिस्प्ले के लिए. वो बेल्ट के रैक को थोड़ा हटाकर रखना होता है जब क्लोजिंग टाइम आता है, राइट. सो चेयर्स वगैरह जब अंदर लेते हैं तब थोड़ा कंजेशन हो जाता है दुकान में, तो वो रैक मूव्स दिस साइड, एंड जैसे ही वो रैक ऐसा मूव होता है, ओके, वो हैंडल्स के वजह से द स्विच एंड द रैक्स पोजिशन इज वेरी क्लोज टू ईच अदर. शायद उससे कभी कभार हो जाता है, वी डोंट नो हाउ दिस माइट हैव हैपन, बट रात के पौने 10 बजे से, द प्रीवियस डे, रात के पौने 10 बजे से जब तक दिस थिंग्स हैव हैपन, कैमरा इज टोटली ऑफ. ओके, कैमरा इज टोटली ऑफ, एंड अर्लियर हमारे पास इंटरनेट जो वाईफाई था, ओके, वी हैड रिमूव दैट वाईफाई एंड ऑल, एंड हमें दूसरा वाईफाई कनेक्शन चाहिए था, एंड फ्रॉम द पास्ट वन मंथ वी हैड नॉट इवन कनेक्टेड टू द वाईफाई. ओके, सो सारे जो इंसिडेंट्स हमारे साथ है, नो वाईफाई, ओके, वाईफाई नहीं है तो रिकॉर्डिंग्स भी नहीं मिलेगी. रिकॉर्डिंग्स वैसे तो मिल जाती है, बट क्योंकि कैमरा भी ऑफ था, वो वाला नहीं, एंड देन ये नहीं, एंड नमाज का टाइम था, वो जो अंकल होते हैं वो अंकल भी नमाज को गए थे. ओके, आई वॉज द ओनली वन इन द शॉप, माई फादर वॉज देयर, ही सॉ दिस पर्सन buying, okay, he saw this person buying, then what he did, चलो he's, अब्बू ने समझे के ये है कोई खरीद रहा है कस्टमर, सो अबू भी नमाज के लिए चले गए. 5 बजे का टाइम था ये कल, ओके, 5 बजे का टाइम था, एंड सिर्फ 2-3 मिनट के यू नो दरमियान ये सारी चीजें मेरे साथ हो गए. आई लॉस्ट माई फोन्स, आई लॉस्ट माई कनेक्शन टू द होल वर्ल्ड, आई लॉस्ट माई कनेक्शन टू यू पीपल. बहुत रोई, ओके, इट्स नॉट लाइक आई डिडंट क्राई, आई क्राइड टू टेल यू द ट्रूथ, आई क्राइड अ लॉट. यार 40,000 का फोन लेना एंड उसके पहले भी दूसरा वाला फोन लेना, दैट इज नॉट एन ईजी जॉब, याद, दैट इज नॉट एन ईजी जॉब. इट्स नॉट लाइक यू नो माई हस्बैंड हैज गिफ्टेड मी दैट फोन, दैट वॉज फ्रॉम माई हार्ड अर्नड मनी. ठीक है, मैंने खुद ही, उसके पहले का जो फोन था नोट 9, दैट वॉज माई हस्बैंड फोन, आई मीन टू से हस्बैंड ने वो फोन खरीदा था. ओके, बट ये 40,000 का फोन जो था वो मैंने खरीदा था, राइट. तो थोड़ा तो दर्द होता ही है ना यार, कि फोन चले गया, एंड आई हैव जस्ट इन्वेस्टेड, एंड टू बी ऑनेस्ट, ओके, जितना भी तुम पैसे जमा कर अपना बिजनेस स्टार्ट करने जाओ, बट स्टिल यू रिक्वायर मोर एंड मोर ऑफ इन्वेस्टमेंट्स, राइट. हाँ, कितने मेमोरीज तो होंगे, आई एम श्योर मेमोरीज आर प्लेंटी, आई हैड प्लेंटी ऑफ मेमोरीज, प्लेंटी ऑफ फोटोज. मैं बता रही हूँ ना, जब हम लोग आगरा एंड अजमेर गए थे, 25 दिसंबर को निकले थे हम लोग, 25 दिसंबर 2022 में, एंड 2024 के दिन ये वाला फोन मैंने खरीदा था, ओके, सिर्फ एक ही दिन पहले तभी, एंड तब से अब तक हम लोग कहाँ कहाँ गए, आगरा गए, अजमेर गए, दिल्ली गए, एंड गोवा गए थे, एंड सो मेनी प्लेसेस के इतने सारे मेमोरीज थे, शादियों के फोटोज थे, कई सारे फोटोज जो मैं अपलोड भी नहीं करती यार, बिकॉज आई डोंट वांट टू अपलोड ऑल द गुड फोटोज. ओके, बच्चों के एवरी स्मॉल स्मॉल लिटिल लिटिल मेमोरीज, उनके स्कूल के मेमोरीज, ऑल राइट, लाइक यू नो सोने के टाइम पे हाउ दे यूज टू ट्रबल मी, एंड ये सारे छोटे छोटे, ओके, आई यूज टू keep that safely, ke, yeah, I will post it to them, kabhi jab wo bade honge tab I will share all these memories with them. ye sara chale gaya yaar, and it was not a 5-10,000 ka phone bhi nahi tha, but bahut roi, bahut roi, everybody felt bad. if some people even said ke, that's your mistake, why did you keep your phone, haan bhai mera mistake hai, I kept it, I agree that's my mistake, but dekho कोई भी वॉन्टेडली तो मिस्टेक नहीं करता, राइट. अगर मुझे पता होता कि मेरा फोन ऐसा घूमने वाला है तो थोड़ी ना मैं रखती, राइट, थोड़ी ना मैं रखती. बहुत रोई, बहुत परेशान हुई, बट देन एट लास्ट व्हेन आई केम बैक होम, ओके, एवरीबडी वाज सैड, आई डिडंट वांट टू सी एनीबडी सैड फेसेस एट होम बिकॉज ऑफ मी. देखो अभी भी आई एम सैड, इट्स नॉट लाइक आई एम नॉट सैड, ओके, बट देन आई रियलाइज्ड कि ये तो मेरा सिर्फ फोन गया है यार, सिर्फ पैसे गए हैं, राइट. बट ऐसे जन हैं दुनिया में जिनकी पूरी खानदान के खानदान तबाह हो रहे हैं, राइट, जिनके घर के घर तबाह हो रहे हैं इन द वॉर. सोचिए वो कैसे होते होंगे, राइट. मुझे सिर्फ एक मोबाइल का गम है, उनको तो उनके सारे यू नो पूरी जमा पूंजी उनकी जा रही है, बच्चे उनके मर रहे हैं, एंड आई डोंट वांट टू नेम स्पेसिफिक थिंग्स ओवर हियर. आप खुद समझदार हो, आप समझ सकते हो. सिर्फ मैंने वो एक बात अपने दिल को समझाई, एंड आई सेड नो, आई डोंट हैव टू क्राई फॉर दिस वर्ल्डली थिंग्स,
ओके आज मेरे पास से ये चीज गई है, जरूर गई है, जरूर दुख हो रहा है, ओके मुझे वो कयामत के दिन मिलेगी। आप सब भी अग्री करते हो, जो चीज हमारे से जाती है ओके ना हक्का, वो हमें कयामत के दिन तो मिलने वाली तो है, राइट? एंड दैट इज अ थिंग विच वी वॉन्ट, राइट? सो आई सेड माई हार्ट नो मोर क्राइम, नो मोर वरिंग फॉर इट, नथिंग। तो नाउ दैट्स व्हाट आई वांटेड टू शेयर विथ यू। एंड और एक बात, आई हैव ऑनलाइन ट्यूशंस, मैं बच्चों को ऑनलाइन ट्यूशंस लेती हूँ। बैंगलोर में अगर आप हो तो आपको पता होगा कि बैंगलोर में एग्जाम्स डिले हो गए थे, लाइक दो एग्जाम्स के बाद बोर्ड ने एग्जाम्स कैंसिल करवा दिए, नॉट कैंसिल, हॉल्ट करवा दिए थे, एंड बोले थे कि वी विल कंटिन्यू इट समवेयर लेटर। तो वो एग्जाम्स मंडे से स्टार्ट हुए, दैट इज यस्टरडे से ही स्टार्ट हुए, एंड आई हैड टू टेक क्लासेस फॉर द स्टूडेंट्स। यार मैं आपको क्या बताऊं, मेरे पास किसी का फोन नंबर तक नहीं है, जो बच्चों को मैं ट्यूशंस लेती हूँ ऑलराइट ऑनलाइन, उनके नंबर्स तक मेरे पास नहीं है। हाउ शैल आई कॉन्टेक्ट देम? ये टेक्नोलॉजी ने हमें इतना अपाहिज बना दिया है, सीरियसली टू से, कि ना हम नंबर्स याद कर सकते हैं, ना ही हम, आई डोंट नो, अभी मुझे एक एक्सेल शीट बनानी होगी जहाँ पे आई हैव टू राइट एवरीबडीज नेम एंड एवरीबडीज कॉन्टैक्ट नंबर, स्पेशली जो भी यू नो बहुत इम्पॉर्टेंट पीपल है इन माई लाइफ, आई हैव टू। यार मैं उन पेरेंट्स को कैसे फेस करूँ, बच्चों को कैसे फेस करूँ जो हु आर डिपेंडेंट ऑन मी, कि हाँ मैम है हमारे को पढ़ाने के लिए, मैम है हमारे लास्ट मोमेंट डाउट्स क्लियर करने के लिए, मैम है जो हमें मेंटली यू नो सपोर्ट करेंगे फॉर द एग्जाम। यार दिस वॉज रियली वेरी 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 हॉरिबल थिंग विच हैपन टू मी, बट इट्स ऑल राइट, होता है, ये इसी का नाम जिंदगी है। वी ऑल हैव टू बी स्ट्रॉन्ग इनफ टू डील विद दिस थिंग्स। एंड ऑल्सो आई हैड मेनी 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 प्लान्स, ओके आई हैड मेनी प्लान्स। आई सेड एवरी डे एक एक वीडियो पोस्ट करूंगी, एक दिन आई विल पोस्ट अबाउट द फूड मेला का, एक दिन द शॉपिंग vlogs, and then and all, okay, हमारे भी shop के I had taken some videos जो मुझे process करने थे, edit करने थे, and then post करने थे। तो ऐसा बहुत सारा planning था, कहते हैं ना अल्लाह बोलता है कि जा तू कितना planning करता है कर ले मेरे बंदे, but at final you know at the end of the day I am the one who's going to plan something for you, right? So हम कितने भी कोशिश कर ले हमारे तरफ से, everything is going to succeed only if Allah wills. If Allah doesn't will, कुछ नहीं होगा। So बस यही थी मेरी कहानी जो मैं आप सब लोगों से शेयर करना चाहती हूँ। आपको मेरा चेहरा पता नहीं कैसे दिख रहा होगा, but yes, this is how I am since yesterday. Okay. कल तो मैं इफ्तारी में रो रो कर सिर्फ एक खजूर खाई हूँ। I know I shouldn't have cried for this silly phones. मुझे तो but और एक बार okay, और एक बात मैंने realize की, चलो फोन गया है, दो फोन गए हैं, बट मेरे दो बच्चे तो मेरे पास है, क्या पता अगर वो चोर मेरे बच्चों को लेकर चले जाता तो, राइट? क्योंकि चोरों की ऐसी टोली निकली है ना अभी, बैंगलोर इज नो मोर सेफ, बैंगलोर इज हैविंग सो मच ऑफ क्राइम रेट हैपनिंग, सो मच ऑफ क्राइम रेट इंक्रीजिंग डे बाई डे। अभी तो मुझे इतना डर लग रहा है शॉप जाने से, एंड स्पेशली बच्चों को लेकर जाने से भी इतना डर लग रहा है, पता नहीं मैं क्या करूँ यार, आप ही सब बताइए मैं क्या करूँ। देखिए हम लोग ने इतना जल्दी जल्दी से ये शॉप एंड ऑल सब चीज़ प्लान की थी, एंड माय हस्बैंड वो भी उनके काम में बिजी है, एंड वो भी मुझे हेल्प आउट करते हैं इसमें, जब उनको टाइम मिलता है वो आते हैं शाम में, तो वो ज़रूर आते हैं बिकॉज आई के नॉट बी देयर अलोन। एंड देर वर मैनी कस्टमर्स, बहुत ही सपोर्टिव थे। आई यूज़ टू ऑलवेज से प्लीज़ मुझे मैसेज कर ही आना, ओके आई यूज़ टू स्ट्रेस ऑन दैट। एंड कई सारे लोग मैसेज कर अपॉइंटमेंट लेकर आते कि आप अवेलेबल हो शॉप पे, हमें आना है, हमें ये प्रोडक्ट पसंद है, एंड बहुत ही अच्छे से आकर शॉपिंग करके जाते। आई हैव अ मैसेज, चोरों का ना कोई एक शक्ल होता है और ना कोई धर्म जात होता है और ना दिल में अदर्स के लिए रहम होता है। वेरी ट्रू सेड। उनका तो सिर्फ एक ही मकसद होता है, चोरी करना बस। दैट्स व्हाट इवन आई रियलाइज, आप जो भी बता रहे हो बिल्कुल सही बता रहे हो, दैट इज व्हाट इवन आई रियलाइज। चोरों का तो कुछ धर्म नहीं है, ना ही उनके पास दिल है, ना ही उनके पास यू नो कुछ फीलिंग्स है कि हाँ भाई किसी का मेहनत का पैसा है,
चलिए जाने दो, नोबडी कैन स्टॉप अस फ्रॉम अर्निंग इट बैक, राइट। दुनिया में हम आए हैं मेहनत करने के लिए, मेहनत करके कमाने के लिए। दुनिया में जब हम आए थे खाली हाथ आए थे, जब हम जाएंगे यहाँ से खाली हाथ ही जाएंगे। जो भी हमें करना है इसी के बीच हमें जो भी कमाना है, यूज करना है, घूमना फिरना, खाना पीना, अच्छे काम बुरे काम जो भी करना है बीच में करना है। सो लेट्स डू अवर मेहनत, मेहनत करेंगे, ईमानदारी से पैसा कमाएंगे, बस हमारी मेहनत करते रहेंगे। सो दैट्स इट फॉर टुडे। अगर आपको और कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं तो आप पूछ सकते हो, बिकॉज इट्स ऑलमोस्ट हाफ एन आवर, मैंने आप लोगों का टाइम बहुत ले लिया है। देर वर आई गेस ओनली टू पीपल हु आर कंटिन्यूसली वॉचिंग फ्रॉम बिगिनिंग एंड अप एंड डाउन 4 to 7 ऐसा हो रहा था। अपार्ट फ्रॉम सिर्फ दो ही जन थे जो कंटिन्यूस थे। अगर आपको कुछ क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछ सकते हो, इफ नॉट देन वी शैल एंड द लाइव। हाँ, मैं फोन जरूर खरीदूंगी। आज मेरा सिम का कल रात हो गई थी तो कल मुझे सिम नहीं मिल पाया था, बिकॉज पुलिस स्टेशन में इफ्तियारी थी एंड उसके बाद पुलिस स्टेशन में इफ्तियारी नहीं थी, घर में इफ्तियारी थी एंड उसके बाद पुलिस स्टेशन का वर्क एंड ऑल सब था, वो सारा कल हमने निपटाया। आज हम गए थे बैंक, क्योंकि मैंने बैंक में भी सारा लॉक करवा दिया था, वो मुझे ओपन करना था, मुझे क्रेडिट कार्ड से, और मैंने क्या किया था, पूरा मेरा अमाउंट विड्रॉ कर लिया था एंड जो भी था मैंने लॉक करवा दिया था। ऑलराइट, ये सारा हो गया था कल मेरा काम। अब मुझे उसको दोबारा से ऑन करना था, ऑन नहीं कर पाऊंगी मैं, बिकॉज अगेन आई नीड एन OTP या कुछ तो ऐसा जिसके लिए फ़ोन की ज़रूरत है एंड आई एम नॉट श्योर कि मैं फ़ोन अभी क्या करूँ। अभी मुझे सिम तो आज आ गया है, कल तक एक्टिवेट हो जाएगा, कल मैं किसी और फ़ोन में डालकर ट्राई करूँगी। तो OTP लेने के बाद देन ऑल माई बैंक accounts will be released, तो उसके बाद मैं जाकर खरीद कुछ खरीद सकती हूँ एंड उसके बाद ही वीडियोज बन पाएंगे। बट नॉट टू वरी, आई विल ऑलवेज बी पोस्टिंग। आई एम अ लायनेस, ओके, आई विल रोर एंड कम बैक, आई विल नॉट जस्ट सिट लाइक दैट, आई विल नॉट गेट स्कैर्ड विद एनी ऑफ द चोर। ऑल राइट, दे कैन जस्ट रॉब अवर वेल्थ बट दे कैन नॉट रॉब द पोटेंशियल विच वी हैव इन अस, राइट। हमारे सिर्फ पैसे चुरा सकते हैं बट जो हमारे अंदर जो हिम्मत है, राइट, कोई उसको चुरा नहीं सकता, कोई नहीं चुरा सकता। ओके, यू आर द वन हु हैव टू गेट अप एंड फाइट बैक। अगर मैं रोते रहूं, अरे यार मेरे 50-60 हज़ार चले गए, तो इसी में और मेरे और आने वाले 50-60 हज़ार भी और चले जाएंगे, राइट। सो वी हैव टू बी ऑलवेज स्ट्रांग इनफ एंड मुझे कोई समझाता नहीं, मैं खुद अपने आप को ये सारी चीजें समझा लेती हूँ, बिकॉज आई हैव टू बी स्ट्रांग इनफ फेस द वर्ल्ड, गेट अप एंड फाइट। तो चलिए, मेरा तो भाषण बहुत हो गया, आई कीप डूइंग दिस लेक्चर बाजी, इवन वीडियो में भी ऐसे ही बक बक करते रहती हूँ। पता नहीं आप लोगों को कैसे मेरी आवाज पसंद आती है। यू नो, मेरे बच्चे क्या कहते हैं, बोलते मम्मा आपकी आवाज इतनी बेकार है, इतनी खराब है, पता नहीं आपके हर वीडियो में लोग क्यों आपकी आवाज इतनी पसंद करते हैं। आई से शायद रिकॉर्डिंग का कुछ कमाल होगा यार, मेरी आवाज इनहेंस होके लगती है। आज मैं लैपटॉप से कर रही हूँ तो बताइए मेरी आवाज सेम आ रही है क्या, डिफरेंट आ रही है क्या, मेरी आवाज सच्ची में बकवास है, बिकॉज आई डोंट नो माई किड्स से मम्मा आपकी आवाज इतनी बकवास है, बट लोग आपकी आवाज क्यों पसंद करते हैं, बोथ ऑफ देम, ओके, बोथ ऑफ देम टेल मी द सेम थिंग। आई एम वेटिंग फॉर द मैसेजेस, मैसेजेस करिए। In another 2 minutes, if there's no message, we shall wind up. And जो भी late join हुआ है, they can go and watch the live stream later on. It will be published. आप आराम से देख सकते हो. First time था मेरा. मुझे पता नहीं था कि live stream कैसे on करते हैं, क्या करते हैं. Somehow I started. मुझे खुद अपना चेहरा नहीं दिख रहा है, पता नहीं. अगर आप WhatsApp use करो तो WhatsApp में एक जगह आपको सामने वाला का चेहरा दिखेगा, एक तरफ आपका छोटा सा चेहरा दिखेगा, यहाँ तो छोटा चेहरा भी नहीं दिख रहा है, बट बच्चे बोल रहे हैं, दे आर सीइंग फ्रॉम द अदर फोन, ओके, थोड़ा थोड़ा देते नहीं, मामा आपका चेहरा दिख रहा है, आवाज भी आ रही है, नॉट टू वरी। मैसेजेस, एनी मैसेजेस, वन मोर मिनट, देयर इज नो मैसेज, वी शैल वाइंड अप। शॉपिंग व्लॉग्स आ रहे हैं, डोंट वरी, आई विल कीप एंटरटेनिंग यू पीपल। फूड व्लॉग्स आने वाले हैं, सो नॉट टू वरी, आई विल बी देयर इंशाल्लाह, इफ अल्लाह विल्स, ओके, इफ अल्लाह विल्स।
I was really worried, ma'am. Yara Zaheen. Okay, this is my student. I have my student Yara Zaheen, who is my. I was really worried, ma'am. I'm so sorry, Yara. I'm so sorry, my dear child. I wasn't able to take the class for you. You know, they had math exam. The people who are viewing this, okay, 9th standard mein padhte hain bachche, and unka math exam tha. Socho, maine unko haath de diya. Haath, pair, mobile, sab cheez de diya. Mobile to de hi diya maine, dono apna. Okay, khulle haathon se, aa bhai, chor lekar ja. And I'm so sorry, man. Yara, I had tried several ways of conveying this message to you, Yara. I was not having any of you of yours number. Neither I had Adil's number. Neither I had Nilofer's number. Nobody's number I had, Yara. So that was really very, very difficult. Now I will make sure, okay, that I make a note of all the important numbers. Nothing like that, ma'am. I was just worried. Okay, I know my children are very, very... My children are, you know, very, kya bolte hain, see, Yara, you remember, right? I forget the words. They are very cooperative. The word is cooperative, okay? My children are very cooperative, and not only my tuition kids, okay? Mere bachchon ka Kannada exam tha. And imagine karo, main kal kuch nahi padha paayi mere bachchon ko Kannada. Aaj subah uthi main, okay? Raat mein to soi nahi main, sehri tak. अजान हो रही है रात में सहरी तक मैं सोई नहीं एंड सहरी करने के बाद 2 घंटा सोई एंड उसके बाद फिर 7:30 बजे उठ गई एंड 7:30 बजे से आई एम बिहाइंड बोथ द चिल्ड्रन पढ़ो 10:30 बजे की स्कूल थी उन लोगों की एंड पता नहीं 2 घंटे में बच्चों ने क्या पढ़ा क्या लिखा एंड क्या गए तो चलिए लेट्स वाइंड अप आवर लाइव ओवर हियर 36 मिनट हो गए हैं लेट्स मीट इन आवर अपकमिंग व्लॉग्स 1-2 दिन में एंड Allah Hafiz for now, everybody.